सुंदरवन जंगल भारत का सबसे खतरनाक जंगल माना जाता है। ये जंगल भारत और पश्चिम बंगाल के बीच स्थित है। करीब 10,000 किलोमीटर में फैला ये जंगल बंगाल टाइगर के लिए जाना जाता है। माना जाता है इस जंगल में टाइगर के अलावा और भी खतरनाक जानवर पाए जाते हैं।